नमस्कार परभणी न्यूजमध्ये आपलं स्वागत करतो मी दिलीप बनकर पाहूया आजच्या ठळक घडामोडी परभणी महानगरपालिका कार्यालयाच्या समोर जिल्हाधिकारी कार्यालयासमोर शेख हसन नोमानी शेख शब्बीर हे दिनांक तेवीस एक दोन हजार पंचवीस रोजी उपोषणाला बसले आहेत इकबाल नगर गल्ली ते एक व दोन व्यंकटी प्लॉट पूर्णामध्ये बुद्धविहार मस्जिद रेल्वे स्टेशन बसस्टँडला जाणारा मुख्य सरकारी रस्ता आहे तो रस्ता खुला करून देण्याबाबत तसेच नगर परिषद पुर्णाचे मुख्याधिकारी यांनी रस्तेबाबत माझ्या अर्जावर गेले एक वर्षापासून कोणतीही कारवाई न केल्यामुळे माननीय जिल्हाधिकारी साहेब परभणी यांना दिनांक सोळा आठ दोन हजार चोवीसच्या आदेशाचे पालन न केल्यामुळे मी तिसरी वेळा आपल्या कार्यालयासमोर उपोषणाला बसलो आहे माला न्याय पाइजे यहाँ शेख हसन नोमानी शेख सबीर है उपोषण करता हैं परभणी न्यूज के वती घंत गली नंबर एक और दो में अतिक्रमण हुआ रास्ते का और गैर जरूरी काम हुआ वो रास्ता जो है तो खुलने को आना और एक साल से निवेदन दे रहे तीन मर्तबा उपोषण को बैठे और अधिकारी लोग जो है तो रास्ता खुला नहीं कर रहे अधिकारी लोगों से गुजारिश है कि इकबाल नगर गली नंबर एक और दो में जो अड़चन है वो अड़चन को दूर करना सभी नागरिकों को जो है तो आसानी होगी और जो है तो वो मुख्य रास्ता है रेलवे स्टेशन जाने वाला रास्ता है मस्जिद बुधविहार और बस स्टैंड का मेन सरकारी रास्ता है वो रास्ता जो है तो खुला करके तमामी नागरिकों को अच्छा काम करने में आना हमारी ऐसी विनती है इससे पहले माननीय जिला अधिकारी ने लेटर दिए थे रास्ता खुला करने का लेकिन अभी तक अधिकारी लोगों ने वो रास्ता खुला नहीं करे अभी हम जो है तो दो दिन से क्वेश्चन को जिला अधिकारी कार्यालय पर के सामने बैठे भी हैं और मुख्य अधिकारी साहब से निवेदन है कि इसके ऊपर लक्ष्य दे के तो काम करने की कोशिश करें बरबर है पुन्हा भेटूया पुढील बातमीपत्रात शहरातील ताज्या घडामोडी जाणून घेण्यासाठी पाहत रहा परभणी न्यूज